हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका निधि फार्मेसी यूट्यूब चैनल पर। साथ ही हम डिस्कस करने वाले हैं ऑस्कल्टेशन के बारे में। सो व्हाट इज ऑस्कल्टेशन? ऑस्कल्टेशन एक ऐसा फिजिकल एग्जामिनेशन होता है जिसमें हम अपने बॉडी के अंदर के साउंड्स को सुनते हैं विद द हेल्प ऑफ स्टेथोस्कोप फॉर द पर्पस ऑफ डायग्नोसिस। डायग्नोसिस करने के लिए हम स्टेथोस्कोप की मदद से अपने बॉडी के अंदर की साउंड्स को सुनते हैं, तो उस प्रोसेस को हम ऑस्कल्टेशन कहते हैं। जैसे इंटेस्टाइन के अंदर के वोवल साउंड्स को सुनते हैं, या फिर हार्ट की साउंड्स को सुनते हैं, या फिर रेस्पिरेटरी साउंड्स को सुनते हैं। सो दिस इज नोन एज ऑस्कल्टेशन. So the definition of auscultation is the act of listening the sounds within the body for the purpose of diagnosis with the help of stethoscope. So this is all about auscultation. If you find the content informative, please like and subscribe.